हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू यूट्यूब चैनल फ्रॉम जीसी स्कूल। बच्चों, लास्ट वीडियो में हमने साउंड वर्ड्स किए थे। आज उसी को ई को किया था। आज हम करेंगे बच्चों फोनिक साउंड ऑफ आई, जिसमें हमें आई का वोवल साउंड सुनाई देगा। तो लेट्स बच्चों स्टार्ट। बी आई एन, बिन, साउंड ऑफ आई। P I N, pin. W I N, win. Z I P, zip. S I X, six. F I X, fix. P I double L, pill. H I double L, hill. S I T, sit. D I P, dip. P I G, pig. K I T, किट। ये क्या किया बच्चों हमने? साउंड ऑफ आई। देखिए बच्चों, फिर से रिवाइज करेंगे। बी आई एन, बिन। पी आई एन, पिन। डब्ल्यू आई एन, विन। जेड आई पी, जिप। एस आई एक्स, सिक्स। एफ आई एक्स, फिक्स। पी आई डबल एल, पिल। एच आई डबल एल, हिल। एस आई टी, सिट। डी आई पी, डिप। टी आई जी, पिग। के आई टी, किट। बच्चों, ये हमने साउंड ऑफ आई किया। आज का हमारा होमवर्क है बच्चों, write and learn साउंड ऑफ आई। बच्चों, जो आपने अभी साउंड ऑफ आई वर्ड्स अभी लर्न किए हैं, राइट किए हैं, आपने भी इसी तरीके से मेरे जैसे आपने साउंड ऑफ आई को अपने नोटबुक में राइट डाउन करना है और बच्चों लर्न भी करना है। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।